स्वागत है आदर्श टेक्नोलॉजी ज्ञान में। आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ सोनी ब्लूटूथ स्पीकर सोनी SRS-XB12 और उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड इस वीडियो को लाइक करने के लिए भूलिएगा नहीं। हेलो फ्रेंड्स, देखिए अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ, खोलने जा रहा हूँ। देखिए ये मेरा बिलिंग कार्ड है। ये देखिए यूजर मैनुअल है, देखिए सब बताया गया है। और ये स्पीकर है, ये चार्जिंग केबल है, देखिए। और देखिए ये वारंटी कार्ड है। अच्छा देखिए सोनी का सोनी SRS-XB12 मॉडल नंबर और ये 5 वाट चार्जिंग मिला है। देखिए ये प्लस बटन है, पावर बटन और ये वॉल्यूम बटन है दोनों। और उसके बाद ये गाना चेंज करने वाला है और ये हेड है फिलहाल और माइक के साथ है। और ये चार्जिंग का है, देखिए वो। और ये चार्जिंग केबल अंदर दिया हुआ, ऑडियो इन दिया हुआ और रिसेट का ऑप्शन दिया हुआ। नीचे देखिए भाई बेस निकलता है नीचे से। देखिए भाई लोग बादल फुल ले तुम ही अब कुछ कहो, सुलझाऊं कैसे ये मुश्किल झूठ बोल के।